ऑडिबल? नमस्ते नमस्ते, यस नाउ यू आर ऑडिबल, अब आवाज आ रही। क्या क्या नया आइसक्रीम इंग्लिश? या गणेश जी, यू टोल्ड अबाउट द प्रिजनर्स बीइंग इंट्रोड्यूस्ड टू यूएचवी. नाउ आई हैव एन अपॉर्चुनिटी टू विजिट पीपल इन द हॉस्पिटल व्हेन पीपल बिकम आइदर टर्मिनली इल और व्हेन दे आर डिजेबल्ड फॉर सम टाइम और दे हैव इलनेस विच इज लिटिल अनबेरेबल, ऑल दोज केसेस. हाउ डू आई टॉक टू देम? बिकॉज आई फील आई एम एट वन लेवल, आई एम वेल, दे आर नॉट. सो व्हेन आई टॉक टू देम आई मे नॉट बी एम्पथाइजिंग विद देम, आई मे बी एडवाइजिंग. इट कैन लुक लाइक. सो हाउ डू यू टॉक इन द हॉस्पिटल टू पीपल? या और पीपल इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज फॉर द पीपल हु गो बाय द अजम्पशन दैट दे आर द बॉडी, फॉर देम इफ दे कम टू अ सिचुएशन वेयर दे फाइंड दैट दिस बॉडी इज एनी वे गोइंग टू टर्मिनेट, then they are really in trouble because they can't see what to do now because they are the body and the physical condition of the body is such, the health condition of the body is such that nothing much can be done and it will not be there anymore. So very difficult. I mean, one doesn't know what to think, what to do, right? So one thing is that their body is not healthy. Other is problem is, and more than that, you know, main problem is that the self is totally confused now. So if we can provide them this help to explore and see for themselves that they are not just the body, but they are the coexistence of self and the body. And it is the self which is associating itself with this body and trying to do certain things through the body. And it is the self which has the responsibility to keep the body in good health, to rightly utilize the body. So all those three things, the nurturing of the body, protection of the body, and right utilization of the body is the responsibility of the self. And as an instrument, it's responsibility, number one. Number two, it is the purpose of the self for which the body is used as an instrument. So as long as it serves the purpose of the self, right, it is worth working with. And if its health has gone down or is going down and nothing can be done about the health of this body, then I may decide to part away with it. And so many bodies are being formed in the wombs of the mother, right? So I can associate with some other body. So if this clarity comes to them, then at least at the level of self, they will not be confused. They will have the clarity that, right, this is an useful instrument for me, this body.
I have used this body rightly or wrongly. But this body is going to die. I am not going to die. That one assurance is there. Second, with this clarity, they will realize the responsibility of the self towards the body. And if they can realize this responsibility of the self towards the body, they will become more responsible towards the body. In fact, many people have come to state of termination because they have not been responsible towards the body. So if they become responsible towards the body, there is a possibility that many of them will come out of this problem of terminating illness. But even if they are not able to come out, they are able to see that, okay, it is me, the self, who has been dealing with this body and making some use of this body. Now that it is not any more useful and it cannot recover despite all my effort, then okay, whenever necessary, I will part away from it and I can associate with some other body. Because so many bodies are in the process of formation. So there is not much to worry. There is not much to get confused, right? I will be able to take decision how to take care of my health of the body. And if I am not able to help take care of it at all, then I'll decide to part away. Today, what is happening is that number one, they do not know what to think and what to do. So they are totally confused. Number two, they are not even able to decide to part away from the body. So they are hanging around, making themselves unhappy. And they make the whole family in trouble. Okay? The whole family does not know what to do. They spend all their resources and money to recover. And it doesn't work. The whole family is suffering. So all those things can be solved. So what should we do? We should make this, you know, help them to understand that they are not just the body, but they are the coexistence of the self and body. And interestingly, you try doing this with some, you know, of the patient with terminating illness, and you will find that it works, and it works very fast. I remember we were conducting a workshop in a place called Meghnagar. There is a hospital called Jeevan Jyoti Hospital. this workshop was run by the government administration for them and the staff. And it was run in a place, this called Jeevan Jyoti Hospital, in Jhabua, in Madhya Pradesh. And this who was heading that hospital, he came to attend one of these workshops. And he sat through the workshop, and he, at the end of the workshop, he said, now I realize, you know, what was the problem that we were facing. The problem they were facing was that these Adivasis come for the treatment. They are in a bad shape and they give extensive treatment for few months and they recover. They go back. After a year or so, they are back again. So he said, now I realize that we were making their body healthy, but we were not making their self responsible. So they will go back, eat all kind of things, drink a lot of liquor, you know, spoil their health and come back again.
So he did lot of experiment in his hospital. He said, we'll conduct workshop for all the, you know, hospital inmates. So whoever is there for more than a week, we will conduct these sessions for them. So interesting results. This was long back, 1996, 97. But we can do this. We can do this with this terminating illness patient. We can also do it for the patients, you know, who keep coming back to the hospital. Yeah, thank you very much. You should adopt one hospital and work with it and make a proper study. It is effective. We have tried with some of them and it is very effective. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Namaste. Namaste, bhaiya. नमस्ते। आज जो बात चल रही थी वो कैदियों के बारे में और जेल के बारे में, तो मुझे उसमें कुछ थियरीज याद आई। जैसे कि मैंने एमए किया है क्रिमिनोलॉजी एंड क्रिमिनल जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन से, लखनऊ यूनिवर्सिटी। तो हमको उसमें लोग अपराध क्यों करते हैं, इसकी 12 अलग अलग थियरी पढ़ाई जाती थी क्रिमिनोलॉजी एंड पिनोलॉजी में, अपराध शास्त्र और दंड शास्त्र। और फिर हमारे जो प्रोजेक्ट थे उसमें, तो हम एक्चुअली वहां पर जाते थे फर्स्ट ईयर में, जैसे प्रोजेक्ट था चिल्ड्रन प्रोटेक्शन होम, तो वहां पर जो बच्चों की जेल होती है, जेल क्या, इट इज मोर और लेस लाइक ए स्कूल। तो उसमें जैसे कुछ अंडर ट्रायल होते हैं, कुछ ऐसे है जो अपराधी बच्चे हैं, मतलब पेटी ऑफेंसेस करके, तो जो अनाथ है, जो घर से भाग गए हैं, ऐसे बच्चों को वहां पे रखते थे। फिर जो दूसरा है कि अंडर ट्रायल है, जैसे रेलवे स्टेशन पर पानी की बोतलें बेचते हुए कुछ पकड़े गए, ऐसे बच्चों को वहां रखते हैं। फिर हमारे गेट पास बने हुए थे, तो वो दिखाते थे जो जेल का सुपरिंटेंडेंट का गेट पास, और जाके वो बच्चों के इंटरव्यू वगैरह लेते थे और उस पर थीसिस हम फर्स्ट ईयर में लिखते थे। सेकंड ईयर में हमारा जो प्रोजेक्ट था वो भिक्षावृत्ति से था। अब भिक्षावृत्ति में जैसे कि जो अपराध करवाते हैं या अलग क्राइम से भी रिलेटेड होता है कि छोटे बच्चों को पकड़ो, किडनेप करो, फिर उनको अपाहिज बना के उनसे भीख मंगवाओ, इस तरह के जो गैंग्स वगैरह चलते हैं, तो बेगरी पर हमने थीसिस लिखा था जिसमें तरह तरह के वो जो अपराध ये भिक्षावृत्ति होता है, जिसमें रिलीजियस बेगरी, हैंडीकैप्ट बेगरी, फोर्स बेगरी, इंटरनेट बेगरी और ये सब अलग अलग तरह का करके 50 भिखारियों के इंटरव्यू लेके कि आप अपराध क्यों करते हो और ये सब चीजें मैंने पढ़ा था। लेकिन उसमें कहीं पर भी वो 12 थियरी में मुझे सोल्यूशन नहीं मिला कि थियरी में एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस तो पढ़ा देते हैं, और ये कहा जाता है कि क्रिमिनोलॉजी का एम है कि टू रिड्यूस द क्राइम्स इन द सोसाइटी, लेकिन वो सोल्यूशन मुझे यूएचवी में मिला कि हम देखते हैं कि अपराधी जो है वो ऐसा नहीं कि जेल में ही रहते हैं, हमारे आसपास भी जो लोग रहते हैं, कुछ लोग अपराध करते हैं, कुछ लोग अपराध करने की सोचते हैं। तो मैं तो उसमें ये करता हूँ कि बीइंग ए सोशल साइंटिस्ट या एज ए क्रिमिनल लॉयर, हमको ये भी करना है कि अपराध को कम करना है समाज में। तो जो भी लोग सुबह से शाम तक हमसे मिलते हैं, तो मेरा बस यही कार्यक्रम रहता है अब कि जहाँ पर हम किसी का कॉम्पिटेंस बढ़ा सकते हैं तो उनकी योग्यता हम बढ़ाए, ताकि वो अपराध में उनकी वृत्ति ना हो, और हम यदि किसी से सीख सकते हैं तो उनसे हम सीखे। तो ये शुरू से लेके मतलब सुबह से लेके शाम तक जितने भी लोगों से मिलते हैं, तो ये कार्यक्रम के मुताबिक मैं चलता हूँ। तो मुझे लगता है कि जेल के अंदर तो हम चाहे जाए या ना जाए, उनके लिए भी कार्यक्रम की आवश्यकता तो है ही, लेकिन समाज के अंदर भी जो अपराधी है, या जो, क्योंकि कन्विक्शन रेट तो बहुत कम है इंडिया में, 6% जो है कन्विक्शन रेट है सजा की दर, तो 94% क्रिमिनल्स आर रोमिंग फ्री इन द सोसाइटी। तो पुलिस मैनुअल, जेल मैनुअल पढ़ के भी जो सॉल्यूशन हमको उसमें नहीं मिला, वो मुझे यूएच में मिला कि समाज में रहते हुए हम अपराध कैसे कम कर सकते हैं। और उसमें मुझे लगता है कि जो शिक्षा है, बीइंग ए टीचर्स, हमारा ये रोल बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से हम अपने स्टूडेंट्स है उसमें जो क्रिमिनल टेंडेंसी या क्रिमिनल प्रोपेंसिटी वगैरह होती है, मैं तो ये सब चीजों में एक्सपर्ट हूँ, आइडेंटिफाई कर लेता हूँ, लेकिन इसको कम कैसे करना, ये सॉल्यूशन मुझे यूएचवी से मिला। और इसे जो मूल्य शिक्षा है, अब तो मुझे वो पढ़ाने का भी मौका मिला है, और अगले सेमेस्टर से मैं 2 या 3 ब्रांच को अपनी कॉलेज में पहली बार UHV 2 थर्ड सेमेस्टर में पढ़ाऊंगा। धन्यवाद। इसमें मुझे ये कहना है ठक्कर जी कि हाँ जी, हम लोगों को ना सिस्टमेटिक
जो है प्रयास करना चाहिए, इस तरह के जो भी एक्सपेरिमेंट हम करते हैं, और उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन भी करना चाहिए। क्योंकि जी जो आपने बात कही ना, कि हाँ आज के हाँ दिन क्या हो गया है कि हमारे पास जो थीरीज हैं, दे डिस्क्राइब द प्रॉब्लम बट दे डू हाँ नॉट हैव द सॉल्यूशन। यस और वेस्टर्न थियरी है ज्यादातर हाँ, तो अब क्या है कि हमको अगर कुछ सॉल्यूशन देना है तो हमको ये भी काम करना पड़ेगा कि हम उसके लिए प्रॉपर स्टडी करें और उसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ करें, है ना, डॉक्यूमेंट करें कि भाई ये ऐसा करने से इसका सॉल्यूशन निकलता है। इट इज नॉट यस जस्ट ट्राइंग टू डिस्क्राइब अबाउट द प्रॉब्लम। जी सर तो उसको अगर करेंगे ना किसी भी एक जेल या किसी भी एक यस नंबर ऑफ हाँ बॉयज अपराधी जेल के है, साथ वुमन प्रोटेक्शन जोड़कर। होम, यस कई जगह पर उसमें होता था जो स्पेशल, ये जो अलग अलग तरह की जो जेल होती है, तो उसमें पूरे क्लास में सबको ऐसे प्रोजेक्ट बांट दिए गए थे और उसमें फिर वो जाके अपना थीसिस लिखते थे, तो उसमें सब लोग अपना रिसर्च करते हैं पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर, क्योंकि ये बड़ा रेयर स्पेशलाइजेशन है एमए कोर्स में। पूरे भारत में मेरे ख्याल से उस वक्त सिर्फ 6 जगह पर ये चीजें पढ़ाई जाती थी। तो ये अपराध शास्त्र और दंड शास्त्र जो है, जनरली जो पुलिस वाले क्रिमिनल या जो लॉयर्स या फिर जो जजेस है या जो सोशल वर्क करने वाले या जिनको एनजीओ वगैरह खोलना है, तो ऐसे लोग जनरली इस तरह की पढ़ाई करते हैं। तो मुझे लगता है उनको भी ये जो यूएचवी जो है, उससे हमारा जो वैल्यू एजुकेशन के आगे बढ़कर जो वैल्यू बेस्ड एजुकेशन पे की तरफ हमको जाना है कि क्या करना है, वो मतलब वैल्यूज शुड गाइड द स्किल्स, वो तरीके से यदि हम करें तो फिर हम वैल्यू बेस्ड लिविंग की तरफ बढ़ सकते हैं। धन्यवाद। तो आपका क्रिमिनल लॉ पर है इसके हाँ जी एग्रीमेंट्स को प्रॉपरली प्रॉपर डॉक्यूमेंट करके, क्योंकि क्या है, लोग तो कुछ उपाय ढूंढ रहे हैं बट जो उपाय अवेलेबल हैं वो सॉल्यूशन देते नहीं है, जो आपने कहा। यस हाँ यस तो हमको इन सब चीजों को प्रॉपरली डॉक्यूमेंट करके, रिसर्च करके, एक थ्योरी की तरह प्लेस कर देना चाहिए ताकि लोग अपने लिए सोल्यूशन इससे ले सके, है यस कि नहीं। बिल्कुल तो इस जी पर बिल्कुल विचार करिए। हाँ यस जी धन्यवाद। नमस्ते सभी को। हाँ, नमस्ते नमस्ते ये आवाज आ रही है? नमस्ते। जी, आ रही है आपकी आवाज। नमस्ते गणेश सर। सर एक प्रश्न था, मैं व्यवहारिकता से है रिलेटेड। जब से मैं यूएचवी, कई मैंने कोर्सेज किए हैं, मॉर्निंग सेशन से मैं जुड़ी हूँ, तो मैं पहले से ही थोड़ा संवेदनशील थी, लेकिन मुझे अब ऐसा लगता है कि मैं और भी ज्यादा संवेदनशील हो गई हूँ। लोगों की जो समस्याएं हैं मेरे घर में, मेरे अगल बगल, वो मुझे बहुत ज्यादा विचलित कर देती हैं। हालांकि ये समझ में आता है कि उनकी अपनी संस्कारों की यात्राएं हैं, प्रस्ताव के तौर पर कंटेंट उनके सामने रखती हूँ, लेकिन फिर भी कई बार लोग समझने में, मतलब उस हिसाब से उनकी मदद नहीं कर पाती हूँ। वो चीज मुझे काफी कर देती है। वो समझने को तैयार नहीं है, उनके तकलीफ से मुझे बहुत तकलीफ होती है। मतलब इट इज लाइक जैसे कि वो मेरा ही अपना दर्द हो, मुझे इतना ज्यादा वो हर्ट करता है बाकी लोगों का। तो इसका क्या सलूशन है, मतलब इसके लिए मैं ऐसा क्या करूं कि इस तरह से मैं परेशान, क्योंकि मुझे लगता है अति संवेदनशील हो गई, शायद ये इसकी समस्या हो गई है, या क्या इस तरह से है। जी सर, ये मेरा प्रश्न था। के दूसरे के साथ संबंध को देख पाना, स्वीकार पाना, ये तो आवश्यक चीज है, और उससे हमारे में जो है हमको आराम मिलता है, हम अपने में हारमोनी में रहते हैं, सुखी रहते हैं। एक बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि संबंध के तहत जो जिम्मेदारी हमको महसूस होती है कि दूसरे अगर तकलीफ में हैं, पीड़ा में हैं, उनकी तकलीफ तो उनके लिए हम जो कर सकते हैं वो हम करें, तो ये बहुत स्वाभाविक बात है। लेकिन जब हम किसी की तकलीफ दूर करने जा रहे हैं
तो हमको उसका प्रोसेस भी समझ में आना चाहिए। तो जैसे अभी हम लोग बात कर रहे हैं कि हम में से हर व्यक्ति का अपना कुछ मान्यता है, कुछ संस्कार है। संस्कार के साथ हम अपने को देखते हैं, दूसरे को देखते हैं, परस्परता को देखते हैं, उसके साथ अपना भाव विचार बनाते हैं, बिगाड़ते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं, रिएक्ट करते हैं। ये सारा प्रोसेस हो रहा है हमारे अंदर, हमारे अंदर भी हो रहा है, दूसरे के अंदर भी हो रहा है। उसको समझना जरूरी है। और उस प्रोसेस में अगर कुछ गड़बड़ हो रही है जिसके कारण वो दुखी हो रहा है, हमको समझना जरूरी है। तो ये सारे प्रोसेस को जब हम समझेंगे तो हम तय कर पाएंगे कि हम उसके लिए क्या करें। तो जी सर, संबंध का भाव है, संबंध के भाव के तहत जिम्मेदारी है, उस जिम्मेदारी के तहत समझना जरूरी है। उसको समझ कर फिर हम तय कर पाते हैं कि भाई जो उसमें किया जाना है और हमारी जो योग्यता है और उसकी जो दूसरे की जो स्थिति है, इन सब के योगफल में क्या कर रहे हैं, कैसे करें, तब तो हम कुछ मीनिंगफुली कर पाएंगे। अदरवाइज क्या है कि दूसरे के दुख को देखकर हम प्रभावित हो जाएं, भावुक हो जाएं, है ना, और जी उसके कारण हमारा ही भाव अनस्टेबल हो जाए और हम दुखी हो जाएं, तो ये प्रतिक्रिया है, ये रिस्पॉन्स नहीं है। तो आप प्रतिक्रिया में आ जा रही हैं, आप रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रही। जी सर, हमको रिस्पॉन्ड करना है। तो जो बात अभी एडलेट जी ने पूछी थी ना कि कोई टर्मिनेटिंग इलनेस की जगह पर पहुंच गया, अभी क्या करेंगे? अभी बहुत बार तो हम उससे सेंसिटाइज होकर रोने लगते हैं, से तो कुछ निकलता नहीं। जी उसको हम हेल्प करें, क्या हेल्प करें? तो उसके बारे में कुछ चर्चा हम लोगों ने की, वो हम कर सकते हैं अगर ठीक से आप ध्यान देंगे ना। तो इन टर्मिनेटिंग इलनेस वाले पेशेंट को आप बहुत कुछ हेल्प कर सकते। जो भी प्रयोग हम लोगों ने किया उससे पता लगा कि दो चीज होती है, या तो रिकवर कर जाते हैं या नहीं रिकवर करने की स्थिति होती है तो ज्यादा ग्रेसफुली शरीर को छोड़ पाते। जी सर, जी तो अब आपको अपनी जो फीलिंग है रिलेशनशिप की उसको स्टेबलाइज करना है। अभी वो डिस्टेबलाइज हो जा रहा है, सर, वो रिएक्शन है, रिस्पॉन्स नहीं है। तो आप अपने भाव को स्थिर करें, अपने व्यवहार को स्थिर करें। आपके भाव और व्यवहार के स्थिर होने से दूसरा जो आश्वस्ति महसूस करेगा, उसके तहत वो आपसे धीरे धीरे सवाल पूछना शुरू करेगा। उसका आप जिम्मेदारी से उत्तर दें, उसके ध्यान में आएगा, वो अपने में एक्सप्लोर करेगा, तो धीरे धीरे उसके जीने की क्वालिटी इंप्रूव होगी। जी सर, बिल्कुल जी सर, धन्यवाद नमस्ते। सर, नमस्ते सर, सभी को नमस्कार। नमस्ते। सर मैं एक चीज देख रहा हूँ, मैं जी यूएचबी थर्ड काफी टाइम से वो अटेंड कर रहा हूँ। पिछले 2 बार से ऐसा हो रहा है, ऐसा लग रहा है वो 4 महीने बड़ी तेजी से पता ही नहीं पड़ता, एकदम चले जाते हैं। सही बात, सही पहले बहुत टाइम लगता था। बात, और दूसरा सर एक चीज और ऑब्जर्व करी मैंने, आजकल मैं पंचकुला हूँ चंडीगढ़ के पास में, हाँ जी, यहाँ पे सर एक कसौली जगह है, 1 घंटे का रास्ता, 1 सवा घंटे का। शिमला जाने वाली रोड से लेकर कसौली तक, जबकि सर कसौली में कुछ नहीं है, होटल ही होटल बने हुए हैं। लोगों के पास में इतनी फिजिकल फैसिलिटी हो गई है, केवल वहां होटलों में रुकने के लिए, दारू पीने के लिए और दूसरे काम जो मैं नाम नहीं लेना चाहता उसके लिए आ रहे हैं केवल। वहां कोई चीज देखने लायक नहीं है सर। और सर आदमी अंदर से इतना पीड़ित है इसलिए भागता है सब सुख प्राप्त करने के लिए। तो इस समय तो सर ये हालत में यही कहता हूं मैंने कि सुख वहां जाने से कुछ नहीं मिलेगा। इविंदा साहब जो हमारे साथ गए थे,
हम वो भी कहने लगे, बोले यार एक दिन आके यहाँ रहा जाए। मैंने कि यहाँ रहने से क्या मिलेगा आपको भाई, ये तो बताओ, सिवा पैसे खर्च करने के, गंदा खाना खाने के। तो कहने लगे यार तुम्हें जन क्या हो गया, तुम्हारी हमारी समझ में नहीं आती तुम्हारी कार बनती। सही बात है। अब मैंने कि मुझे नहीं, आप लोग भी अब थोड़ा समझने की कोशिश करिए। तो धीमे धीमे सब, मुझे तो केवल एक ये लगता है कि यूएचबी के अलावा कोई सोल्यूशन नहीं है किसी के पास पे। बात हर एक आदमी केवल एक दूसरे को धोखाधड़ी या जैसा कहें दलाली, इसी में लगे हुए हैं सब। और ये प्रवृत्ति सब इधर चंडीगढ़ के आसपास तो बहुत ही ज्यादा है सब, चंडीगढ़, पंचकुला, एक ट्राई सिटी है सर यहाँ पे। तो यही शेयर करना था सर मेरा। क्या हो गया, देखिए सुविधा से सुख पाने का जो पूरा प्रोग्राम है वो जब तक सुविधा नहीं रहती है तब तक तो फिर भी नियंत्रित रहता है, जब सुविधा बढ़ जाती है तो एक तरह से अनियंत्रित हो जाता है, क्योंकि किसी को पता नहीं चलता कि अब क्या करें। सुविधा तो हो गई, भोग भी रहे हैं, लेकिन सुख मिल नहीं रहा है, तो काफी क्राइसिस की स्थिति में आ जाता है आदमी। मैंने सर एक चीज और ऑब्जर्व करी है कि जब से ये मैनेजमेंट थ्योरी हावी हुई है एमबीए वाले, तब से समाज में अराजकता टाइप ज्यादा बढ़ती जा रही है, कंपनीज में भी, विभागों में भी। अभी सरकारी विभाग इसलिए थोड़ा बचे हुए हैं कि वहाँ एमबीए वाले नहीं घुसे हैं सर। उनकी तो पूरी जिंदगी केवल बॉडी सेंसेशन पर चल रही है सर। वहाँ कंपनी को धोखा देते हैं, कस्टमर को धोखा देते हैं, मालिकों को धोखा देते हैं। बस एक वो है कि बाई दिस वे और दैट वे पैसे खींच रहे, फिर बॉडी सेंसर में खर्च कर रहे। और जो सब दूसरे इंजीनियर्स हैं या दूसरे विंग के आदमी हैं, जी सर सिर्फ मैनेजमेंट की थ्योरी की बात नहीं है, पूरी भौतिकवादी दृष्टि वही है। जी सर मैनेजमेंट का जो है उसका एक आउटकम है, पर जनरल सिद्धांत वही है। अब तो सब इंजीनियर्स भी ये कहने लगे हैं कि बोले काम करने का फायदा क्या है, ये हमसे ज्यादा तनख्वाह ले रहे हैं, मजे मार रहे हैं, आराम से रहते हैं, और हम इतनी मेहनत करते हैं, वी आर नोवेयर। जी सर ठीक बात, ठीक बात। पीरियड बट नाउ यस हिंदी, कैन आई पुट दैट क्वेश्चन इन इंग्लिश सर? यस यस यस। सर, इन दिस डेज ऑफ वेयर मनी गेन ग्राउंड, द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ रिलेशनशिप डिपेंड्स अपॉन द फाइनेंशियल पोजिशन स्टेटस ऑफ एन इंडिविजुअल सर। Otherwise, the relationship is not strong, and if at all it is established, it is only temporary. या That is because they are given much importance for status and financial position and other things, sir. The true relationship still, it is the right thing, sir. What I या observed, as an observer, I observed people. They are respecting or they are maintaining relationship with some sort of selfishness motives. या I need your enlightenment, sir. Yeah, this is what is the situation today in the society. Yes, sir. Yes, sir. Society today thinks that physical facility is everything. Yes. And therefore, their education, their work, their Yes. relationship, all of them seems to be based around physical facility. Yes, sir. So that is what is happening. But Yes. is it right or is it not right? That is Yes, the sir. question that we have to ask ourselves. Yes, sir. Right? You mean discrimination power? No, and Yeah. the, you know what we need is to understand what is the reality and what Yes, sir. is our, you know, being in that reality. Yes, So, for sir. Yes, sir. example, if you feel related to me, Yes, which sir. you expressed just now, Yes, sir. Yes, right? sir. Yes.
यस सर, देयर इज नो मटेरियल ट्रांजैक्शन बिटवीन अस, नहीं है, यस सर, यस एग्जैक्टली एग्जैक्टली, बट स्टिल वी कैन फील रिलेशनशिप, यस ट्रू एंड ट्रू दिस सर, रिलेशनशिप इज गोइंग टू बी डीपर देन द रिलेशनशिप विच विल बी बेस्ड ऑन फिजिकल फैसिलिटी. Yes, sir. Yes, sir. Understood. I understood, sir. Yeah. So it is true that today the whole society is centered around physical facility because it believes that physical facility is all that matters. But the relationship is something much higher than physical facility. And yes, understanding sir. is still much higher than the physical facility and relationship. Yes, so sir. if Yes, we understand this and we start working on it, we find that yes, we can relate to the people on the basis of our right understanding. We can relate to the people on the basis of our feeling. Yes, sir. And Yes, it sir. not necessarily be based on physical facility alone. Yes, sir. Yes, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I so have we have to do really. this experiment. Yes, yes, sir. I do it. I'm doing it, sir. Then I enjoyed your definition about compassion and love just now in English. And I remember your words also that you spoke to me in SRM guest house. It takes time, sir. It takes time to establish yes. truth. Yeah, that is. In spite of sometimes I feel unhappy, though I trained their brains. Still in a corner of the place and some people the same thing, but I hope I will bring change, sir, to my best following your guide. Yes, true, true. Yeah. Thank you, sir. Have a nice day, sir. Thank you. Thank you. Pranam, sir. Meri awaaz aa rahi? Haan ji, aapki awaaz aa rahi hai, bilkul. Sir, aapse jo kuch bhi sikha hai, uska bahut aabhaar hai, aur aage aur bhi kuch seekhne ki ichha hai. सर मैं इस कंटेंट से 3-4 साल से जुड़ा हुआ हूँ, लेकिन जो एक्सरसाइज है वो इसी सेशन में मैं ठीक से करने की कोशिश कर रहा हूँ. इससे पहले मैंने ध्यान नहीं दिया था. अब जो प्रॉब्लम आ रही है सर, वो ये आ रही है कि जब मैं एक्सरसाइज के स्टेप्स को अपने अंदर जब देखने जाता हूँ तो मैं स्व केंद्रित हो जाता हूँ, मतलब अपने में ही रह जाता हूँ, तो बाहर जो व्यवहार है ना, वो थोड़ा सा डिले हो जाता है. तो जैसे मैं एक चीज के बारे में सोच के जब तक उसको रिस्पांस रिएक्शन जो कुछ करने का भी सोच ही रहा होता हूँ, तब तक दूसरा मुद्दा आ जाता है, फिर मैं कुछ नहीं करता. ज्यादातर टाइम मैं क्या शांत रह जाता हूँ व्यवहार में, और बाकी पार्टिसिपेशन में कार्य में तो मैं कर रहा हूँ, जैसे घर में अपने परिवार में जो किचन में हेल्प है या बाकी जो चीजें हैं वो तो मैं पहले के जैसे ठीक से कर रहा हूँ, लेकिन जो परिवार के साथ जो व्यवहार का मुद्दा है वो थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है. तो अब परिवार को ये शिकायत भी है कि अब आप जड़वत होते जा रहे हैं, मतलब पहले जितने लाइव थे वैसा नहीं है. अब इस चीज को अभी मैं कैसे हैंडल करूं, ये अभी थोड़ा सा मैं इसमें फंस रहा हूं, कृपया थोड़ा सा मार्गदर्शन करें. देखिए ये इंटरेस्टिंग बात है कि हम बेहोशी में रहकर उल्टा सीधा व्यवहार करें या होश में रहकर सही सही व्यवहार करें, अपना भाव सही रखें व्यवहार सही रखें, दोनों में से क्या चीज ठीक? ठीक तो सर होश वाला ही है, होश में रहेंगे तो व्यवहार गड़बड़ नहीं होगा. होश में रहेंगे तो भाव भी सही होगा और व्यवहार भी सही होगा, ठीक है कि नहीं? तो अभी क्या हो रहा है, ये जो ट्रांजिशन पीरियड है जब आपने होश में रहना शुरू किया है, उसमें भाव तो आपका ठीक हो रहा होगा पहले की तुलना में, है जी ना? सर, जी बिल्कुल सर. लेकिन उस भाव के तहत बाहर जो आपको व्यक्त होना है उसमें अभी आपको फ्रेश डिसीजन लेना पड़ रहा है. पहले एक सेट पैटर्न उसके तहत आप बाहर रिस्पॉन्ड कर जाते थे, रिएक्ट कर जाते थे, है कि नहीं? अभी उसमें थोड़ा बदलाव हुआ है तो फिर आपको अभी फ्रेश सोचना पड़ता है, तो उसमें थोड़ा टाइम लग रहा है. तो ठीक है, टाइम हड़बड़ी ना किया जाए,
एक बार वो डिटेल को आप वर्कआउट कर लेंगे तो आगे फिर बहुत कम समय में आप रिस्पॉन्ड कर पाएंगे। जैसे उदाहरण के लिए ना, आप देखिए, जैसे आप सीढ़ी उतरते हैं ना, तो जब सीढ़ी उतरना शुरू करते हैं तो पहले एक दो स्टेप में आप जजमेंट करते हैं कि सीढ़ी कितना है ना, स्टेप कितना गहरा है, कितने फोर्स से हमको अपने पाँव को नीचे रखना है, ये सब तय करते हैं। एक दो सीढ़ी में वो तय हो जाता है, उसके बाद आप उतरते रहते हैं और आपको पता भी नहीं चलता, आप ध्यान भी नहीं देते और चलता रहता है मामला। लेकिन अचानक कोई सीढ़ी बहुत ऊंची या नीचे आ जाए और आपको झटका लगता है, फिर आप ध्यान देते हैं, फिर थोड़ा समय लगा कर तय करते हैं। तो अभी ये चेंज हो रहा है बेसिकली आपका, कि पहले एक तरह से आप रिस्पॉन्ड या रिएक्ट करते थे, वो आपके माइंड में सेट पैटर्न हो गया था, इसलिए बहुत टाइम लिए बिना उसको आप निर्णय कर ले जाते थे। अभी वो पैटर्न चेंज हुआ है, अभी होशपूर्वक आप देख रहे हैं, अपने भाव को तय कर रहे हैं। अब उस भाव के तहत कैसे हमको व्यक्त होना है, इसका जो भी प्रोसीजर आपको बनाना है, अपने में तय करना है, उसमें अभी शुरू में थोड़ा टाइम लगता है, बट एक बार वो हो जाएगा तो पहले से ज़्यादा फास्ट आप कर पाएंगे, बट तब तक आपको थोड़ा समय लेना ठीक है। इसमें एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि घर वाले अगर ये कहते हैं कि आप पहले से जड़ पर हो रहे हैं, तो उनसे ये बात समझनी चाहिए कि क्या पहले से हमारा व्यवहार ज़्यादा अच्छा हुआ है, रिएक्शन कम हुआ है या नहीं। नहीं, रिएक्शन तो सर कम है, उसको तो वो कहते हैं। और दूसरा है कि मैं जैसे वो कार्य जो घर के अपने हैं उसमें भी मैं लगा रहता हूँ, एक्चुअली उसमें टाइम मिल जाता है। जब आप कुछ घर में जैसे कुछ सहयोग करना चाहते हैं, है ना, कोई फिजिकली करना चाहते हैं, लेकिन जो व्यवहार वाला मुद्दा है, यानी कि जो बातचीत का जवाब देना है ना, थोड़ा भाव का प्रदर्शन करना है, उसमें लैक हो रहा है। बाकी काम काज में या उस तरह से, या मेरा कोई गुस्सा फट रहा हो, ऐसा नहीं हो रहा है। जी, वो तो आप, इसीलिए मैंने बताया कि उसमें थोड़ा टाइम अभी लगेगा, क्योंकि आप एक नया प्रोसीजर सेट करने की कोशिश कर रहे हैं ना। जी, एक बार आप सेट कर लेंगे फिर आसान हो जाएगा। ठीक है सर। तो होश वाले काम को बनाए रखिए, फीलिंग को ठीक रखिए, फिर उसको एक्सप्रेस करने वाला जो प्रोसेस है वो आप धीरे धीरे वर्कआउट कर लेंगे। एक बार वर्कआउट हो जाएगा तो फिर आप उसको आराम से कर सकते हैं एक्सप्रेस, बहुत कठिनाई नहीं होगी। ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते नमस्ते। प्रणाम भैया, रविकांत प्रतीक बात कर रहा हूँ जी, बताइए। बस कोई प्रश्न है नहीं भैया, एक्सप्लोरिंग चल रही है और धीरे धीरे बहुत सारी चीजों को देखना बन पा रहा है, और एक अलग मतलब अभी पिछले 2 साल से ये अभ्यास और लगन चल रहा है। तो एक तो जैसे पहले का लाइफ और अभी का लाइफ बहुत बदलाव हो गया भैया, मुझ में, परिवार में, और जिस तरह से मैं अपने इवन अपने ऑफिस को, समाज को जैसे देखता हूँ, या फिर जैसे भी पूरा कार्य व्यवहार भी भैया बहुत सारी तब्दीली हो रही है, हो गई बहुत सारी। तो ऐसा कहिए कि बस आपके प्रति और सभी पूरी टीम के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए मैंने ये अपना एड्रेस किया है। और सच में आप लोगों ने जिस तरह से इन चीजों को रखाया है, दर्शन को जिस तरह से हमारे सामने लाया है, तो बहुत ही मतलब उसके लिए मेरे पास शब्द नहीं भैया। अच्छा लगता है और बड़ा अभिमान होता है कि, और अपने प्रति भी बड़ा अच्छा लगता है कि चलिए इस शरीर यात्रा में ये अवसर मिला है इसको जान लेने का, समझ लेने का। तो आप सभी का बहुत बहुत कृतज्ञता व्यक्त करते रहिए, और बस हम भी आपके ही साथ में चलेंगे धीरे धीरे, और बिल्कुल टीम के मेंबर भी बने रहेंगे। अभी फिलहाल भैया एक्सप्लोरेशन का काम चल रहा है, अध्ययन और अभ्यास का काम चल रहा है, और बहुत जल्द ही हम आपके साथ में टीम में शामिल होंगे। जी भैया, थैंक यू। प्रणाम सर। प्रणाम प्रणाम। मेरे जैसे अभी भैया बोल रहे थे कि दूसरों के प्रति जो संबंध होते हैं उनका भाव जो होता है वो मेरा अनुकूल तो होता है, बट
जैसे मैं कहीं जाती हूँ, कोई मीटिंग है या कुछ किसी भी जगह पे, तो मैं उस चीजों को ऑब्जर्व करती हूँ। ऑब्जर्व करने के साथ साथ क्विकली आंसर नहीं दे पाती हूँ कि मैं पहले उस पर विचार विमर्श करके जो बोलती थी, तो वो अब मैं थोड़ा सा स्टेबल हो गई हूँ उस पर। तो इसके कारण लोग मुझे बोलते हैं कि आप थोड़ा चुप रहते हैं। दूसरा, साथ में जैसे परिवार में भी व्यवहार तो अच्छा है, लोग ये बोलते हैं मुझको कि आप में काफी चेंज आया है, और जैसे पहले मैं बहुत हाइपर हो जाती थी, तो वो अपने आप में बहुत कंट्रोल कर रही हूँ, और मुझे ऐसे अपने आप में भी चेंज दिखता है। पर जैसे कि हर बात बात पे बोलना, तो अब मैं थोड़ा सा उन चीजों पे बोलती या रिएक्ट नहीं करती हूँ, तो भी मेरी पर्सनल लाइफ में कुछ इशू हो रहे हैं कि हम इतना बोलते नहीं हैं। तो ये क्या सही है कि हम क्या करें इसके लिए? देखिए, ट्रांजिशन पीरियड में ये सब चीजें होंगी, क्योंकि जी लोग एक तरह से आपके रिएक्शन या रिस्पॉन्स से परिचित हैं। जी जी अब उसमें जो बदलाव हुआ है ना, वो तो दिख रहा है उनको कि बदलाव बहुत सारा अच्छा ही हुआ है, जी लेकिन फिर भी होता क्या है, लोग अपने संस्कार के साथ ही देखते हैं, यस तो उस संस्कार के साथ उनको लगता है कि ये बैठ नहीं रहा है, जो पहले आपका व्यवहार था और अभी जो व्यवहार है। तो बहुत अनकंफर्टेबिलिटी रहेगी शुरू में, बट जी धीरे जी धीरे वो आश्वस्त हो जाएंगे। जी बट ये ट्रांजिशन पीरियड में तो ये रहेगा कि पहले आपका एक तरह का व्यवहार था, अभी वो बदल रहा है। तो लोग जो इतने खुले हैं वो तो अपना संस्कार को अपडेट कर लेते हैं, बट जो खुले हुए नहीं है उनका अपना पुराना संस्कार के हिसाब से जो व्यवहार आपको करना चाहिए उसकी अपेक्षा रखते हैं। वो आप बिल्कुल ना करें तो परेशान होते हैं। ठीक है जी, भाई तो थोड़ा समय दीजिए उनको। और ठीक जी, धन्यवाद। है, ठीक है मीनू जी, नमस्ते। बढ़िया, बताइए। नमस्ते भैया, प्रणाम। नमस्ते, प्रणाम प्रणाम। भैया, रायपुर का आने का हुआ होता है आपका कभी? अभी फिलहाल तो नहीं है, मैं आया था पिछली बार फरवरी में, जनवरी अच्छा, में आया था। ओ फिर मिस हो गया भैया। आपकी बार जब भी रायपुर आए, आएंगे भैया तो आपको आपको आना बताएंगे। है, हाँ इन्फॉर्म करिएगा। भैया मुझे एक बात पूछनी थी कि हमारे दूर के रिश्ते में एक यंग लड़का है, उसका कैंसर 4 स्टेज का है, और उसको मतलब सबको पता है कि वो उसका कम दिन है लाइफ का। उसके वो मेरी कजन सिस्टर के फैमिली में है कोई, तो वो बता रहे थे कि अभी वो बोल रहा है कि मुझको शादी करनी है, और कोई भी तो रेडी नहीं होगा ऐसा सब जानने के बाद में। तो मेरे को एक तो ये समझ में आया कि क्या इसमें यूएचवी में इसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है कि वो जाने के पहले कंफर्टेबल स्टेट में आ सके, तो मैं अपनी सिस्टर को कुछ बोल पाऊँ। और दूसरा कि उसको उसका क्या स्टेट ऑफ माइंड है अभी, कुछ मुझे समझ नहीं आ रहा था, और मेरे को लग रहा था कि कैसे उसकी क्या हेल्प कर सकते, क्या सॉल्यूशन है इस इसके थ्रू, अपने यूएचवी के थ्रू। जी, और बहुत अभी बताइए हाँ बताइए आप बताइए ही। बताइए, पूरी बात नहीं, कर वो लीजिए। सेकंड, हाँ इससे एकदम अलग ही दूसरा पर्सनल में कुछ पूछ रही थी मैं कि कहीं भी कोई भी बात स्टार्ट होती है, तो सबसे पहले उस व्यक्ति के प्रति जो एक्सेप्टेंस होती है, तभी वो बात का कोई इम्पैक्ट है, या कोई सुनने पे ध्यान देगा, या कहने का कोई वर्थ है। ये चीज मैं फैमिली में ऑब्जर्व कर पाई पुराने अभ्यास के बाद में। फिर अभी जब तक स्वयं के किसी भी ग्रुप में किसी से हम कुछ सुनते हैं, तो उसके प्रति एक्सेप्टेंस होती है, तभी कुछ सुनाई देता है, और हम किसी से कुछ कहते हैं तो हमारे प्रति एक्सेप्टेंस होती है, तभी वहां तक बात पहुंचती है। तो नए सिरे से एक्सेप्टेंस बनाने के लिए क्या व्यवहारिक स्टेप होती है? देखिए, स्टेप तो बहुत सिंपल है कि हमारा उसके साथ भाव संबंध का हो और हमारा व्यवहार सही हो। जी दूसरा, भैया, चाहे कैसे भी प्रस्तुत हो, हमारा संबंध का भाव
उस संबंध के भाव के तहत सही व्यवहार, ये दो को हम थोड़े समय तक बनाए रखेंगे तो अगले में वो स्वीकृति बनने लगती है। जी भैया, ठीक जब है। स्वीकृति बन जाती है तो सुनने लगता है। हाँ, आपका जो ऐसे ही पहला मुझे भी प्रश्न है लग रहा उसके था। संदर्भ में उसका जो एक बहुत जनरल सा उत्तर है वो तो मैंने एडलेट जी के प्रश्न के संदर्भ में दिया था ना? कि उसके साथ एक डायलॉग हो और उसको ये ध्यान में आए कि मैं और शरीर ये दो अलग अलग वस्तु है और ये मैं की जिम्मेदारी है शरीर को स्वस्थ रखना। तो एक तो ये भी हो सकता है कि उससे निकल आए। किस चीज का कैंसर है वो? वो भैया पूरे डिटेल से मुझे नहीं पता, वो कांटेक्ट में नहीं है मेरे, मैं मतलब दूर के ही रिश्ते में है, लेकिन मेरी जो मामा की लड़की है उसके जेठ जी का लड़का या कुछ ऐसा है वो बता रहे थे, तो पूरे डिटेल्स मुझे नहीं पता है कि क्या चीज का है, लेकिन वो बोले लाइफ का कम एक टाइम बात बचा है और वो जिद पे है कि ऐसा हो जाए, तो घर के लोग भी सब सोच रहे कि कैसे करें, कोई पॉसिबिलिटी भी नहीं, और क्यों करे किसी भी लड़की की लाइफ पर बात तो नहीं करेंगे कोई भी। कि जीने की जिजीविषा बहुत है और भोगने की भी जिजीविषा है तो और टीनेज बच्चा है तो वो सब देखता हम है। लोग उसको आप एक बार के सारे डिटेल समझ लीजिए। भाई जो आवाज जनरल नहीं आ बात रही थी वो है। तो मैंने बता दी थी। अभी मैं कह रहा था कि इसके संदर्भ में जो जनरल बात थी वो मैंने बता दिया था। अभी आ हाँ, रही एडलेट जी के प्रश्न के संदर्भ में बता दिया था। इसके बारे और डिटेल्स लीजिए तब फिर बात करेंगे है ना। अच्छा। और भैया वो ये सबसे UHV से AICT से कुछ भी कनेक्ट नहीं है ना, उनकी फैमिली ना वो लड़का, तो वहां एकदम अनोन के पास नहीं कोई नहीं वो कोई व्हाट्सएप बात का नहीं। वो तो लिंक। आप अच्छा नहीं आप एक बार सारा समझ लीजिए क्या है उसके बाद एक बार बात कर लेते हैं हम जी लोग है जी ना भैया, क्या किया जी जा सकता। जी भैया, थैंक यू, ठीक ठीक है। नमस्ते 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 भैया। नमस्ते। ठीक है तो समय हो गया है प्रश्न भी कोई अब रहा नहीं है तो हम लोग यहाँ रोक सकते हैं। बताइए जी जी सर, जी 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 सर, एक क्विक क्वेश्चन पूछना था, पूछूं? हाँ जी सर अभी थोड़ा थोड़ा अवेयरनेस और ध्यान जा रहा है, तो मुझे ये डिफरेंस समझ आ रहा है कि मैं की की आवाज चली गई हमको नहीं आ रही है। अपने आप को जो कैरी सारा डिपेंडेंट आपकी होता है आवाज कि आवाज मैं बीच हर में कट चीज़ अब गई अपने थी लोगों के मुझे साथ सुनाई नहीं होती पड़ी। महसूस करती हूँ, और जब बाहर। आपकी आवाज बीच में जी सर, सुनाई अभी आ नहीं रही पड़ी। है? हाँ अभी आ रही है लेकिन फिर से बताना पड़ेगा आपको। हाँ सर, मैं ये कह रही थी कि अभी जितना ध्यान जा रहा है ना अपनी तरफ, तो मेरी अपनी एक इमेज को मैं कैरी कर रही हूँ ऑल द टाइम, जो मैं जो अपीयर नहीं, फिर चली गई आवाज जो फिर चली गई आपकी आवाज बीच बीच में। जी सर, ठीक बात है, जब नेक्स्ट टाइम बात ठीक होगी है नेक्स्ट मैं वापस टाइम बात आऊंगी। करेंगे हम लोग। हाँ ठीक जी सर, ठीक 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 है। जी प्रणाम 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 सभी सर। को सबको प्रणाम प्रणाम। जी, तो सभी साथियों का धन्यवाद।